दोस्तों इस समय हम मुंबई में एलिफेंटा जा रहे हैं और यहाँ पे इस समय गेटवे ऑफ इंडिया पे है और बोट पे बैठे जा रहे हैं। यहाँ से टिकट लेना पड़ता है। टिकट का दाम इस समय 180 रुपये है, जाने आने दोनों तरफ का। तो 4 लोग हैं और जा रहे हैं यहाँ पे। आगे आपके बाकी लोग बैठे हुए हैं, बाकी लोग बैठे हुए बना देते हैं और यहाँ पे हम निकल चुके हैं बोट में और आगे का दृश्य आप दिखाएंगे। हेलो हेलो, ये अभी नींद में है।